हाँ भाई, आवाज़ में फ़र्क है रे बाबा, आवाज़ में फ़र्क है। मतलब जो आवाज़ पहले आया करती थी ना वो अब नहीं है। तो इंजन जो है साइलेंट हो चुका है, मतलब इतना मैंने चला लिया, तपिश पूरी आ रही है, इंजन हीट हो गया। इवन एग्जॉस्ट जो बैंड पाइप है ना जो है। ऑलराइट दोस्तों, आज अपने साथ है फैंटम ऑटोमेटिव। देख सकते हैं ये जो किट है ये बेसिकली मुझे यहाँ से प्रोवाइड हुई है। एंड ये लोग क्या करते हैं, क्या चीज़ इसमें रहने वाली है, इसके बारे में करूँगा इस वीडियो में बात। लेकिन इतने दिनों से मैं कहाँ गायब था वो सब आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। साथ में कंडीशन दिखाऊंगा ब्लैक पैंथर की, भैया आफ्टर सर्विस जो है ब्लैक पैंथर की कंडीशन क्या रहने वाली है, कैसी चल रही है, इंजन से नॉइजिंग वगैरह आ रही है नहीं आ रही, वो सब बताऊंगा। इवन ये जो बॉक्स है फैंटम ऑटोमेटिव का, इसमें क्या कुछ रहने वाला है वो बताने वाला हूँ, और भी बातें करनी है। तो फटाफट से मिलते हैं मोटर सेटअप पे, स्टे ट्यून्ड गाइस। तो भाई ये देख सकते हैं लूसी खड़ी है यहाँ पे। एंड अगर बात करें इस साइड में आते हैं तो यहाँ खड़ी है हमारी ब्लैकी। देख सकते हैं फुल डस्टी कंडीशन में हो रखी है, बहुत ज़्यादा हालत बुरी है इसकी। मतलब सर्विस कराने के बाद जो मैंने इसको यहाँ पार्क करा है उसके बाद से अभी तक मैंने इसको हिलाया नहीं है। फिलहाल फटाफट से इसको स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले मैं इस पर कपड़ा मारूंगा भाई। So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. तो दोस्तों बाइक तो वॉश हो गई है, अब मैं बताऊंगा आपको मैं कहाँ गायब था। तो आपने जो वीडियो देखी थी इससे पहले वाली, जिसमें मैंने दिखाया था कि सर्विस पे गाड़ी छोड़ दी है मैंने। उसके बाद हुआ ये कि मैं चला गया मसूरी से मैं वापसी आया, मेरी तबीयत ख़राब थी, लेकिन फिर भी मैंने बाइक को सर्विस सेंटर से उठा के घर में खड़ी कर दी, ठीक है। उसके बाद हम लोग चले गए कुछ खाने पीने, रात हो गई, फिर नेक्स्ट डे मेरी तबीयत और ख़राब हो गई, कोई बात नहीं जी। फिर उसके बाद हुआ ये कि मेरे को ना मतलब एक कार लेनी थी ऐसी जो छोटी भी हो, पावरफुल भी हो, दिखने में स्टाइलिश भी हो, ठीक है। तो मैंने 3 कार शॉर्टलिस्ट कर रखी थी, जैसे कि टाटा की पंच, या फिर मारुति सुजुकी नेक्सा में जो आती है बलेनो, या फिर इग्निस, ठीक है। बट हुआ ये कि भाई इन बिटवीन मेरे को बढ़िया इग्निस की डील मिल गई, वो भी कहाँ, स्पिनी पे, क्योंकि डीलर वीलर के चक्कर में पड़ो ना तो दिक्कत आती है। तो मैंने इसी वजह से अपनी ऑल्टो फटाक से बेची इन दिनों में। ऑल्टो K10 अपनी बेच के मैंने ले ली मारुति की इग्निस, वो भी मैंने लिया है जेटा मॉडल। तो वो मतलब टॉप एंड से एक नीचे वाला, मतलब वो भी टॉप ही है बट वो सेकंड टॉप बोलेंगे एक तरह से उसको, ठीक है। तो वो मैंने कार ली, इस वजह से मैं थोड़ा बिजी चल रहा था। फिर ईद आ गई थी, फिर ईद के चक्कर में बिजी चल रहा था, और अभी भी मेरे को ये लगा लो अच्छा खासा कोल्ड हो रखा है। बट वही है कि भाई अब क्या करें, काफ़ी टाइम हो गया था। अब बात करते हैं फैंटम ऑटोमेटिव के बारे में। तो भाई फैंटम ऑटोमेटिव जो है ना वो बनाती है बाइकों की एक्सेसरीज़, ठीक है। जैसे कि अपना विंडशील्ड हो गई, वाइज़र हो गए, क्या नाम है अपना ये जो ऑयल कंटेनर के ऊपर एक कैप लगती है ना SS की, वो हो गई, या फिर साइड स्टैंड एक्सटेंडर हो गए। ये देखो भाई बढ़िया बना रखी है भाई तो एक्सटेंडर हो गए, ठीक है जी। एक्सटेंडर के साथ साथ टॉप रैक हो गए, सैडल स्टे हो गए। मेरे पास फैंटम ऑटोमेटिव की तरफ से पूरी किट आई थी, तो मुझे वो अपनी बाइक में इंस्टॉल करना था, ठीक है। बट हुआ ये कि इतना बिजी स्केड्यूल चल रहा था कि मैं उस किट को देख भी नहीं पाया। बट फाइनली मैंने आज आपको उसका बॉक्स दिखा दिया, झलक दिखा दी है। लेकिन अभी क्या है कि जो नेक्स्ट वीडियो आएगी ना दोस्तों, उसमें मैं प्रॉपर उसको अनबॉक्स करने वाला हूँ, दिखाऊँगा कि कौन सी चीज़ हमें मिली है उसके अंदर, एंड किस तरीके से पैकेजिंग आती है, एंड क्वालिटी क्या रहने वाली है। देख तो कल की वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा धमाकेदार, बहुत ज़्यादा मज़ेदार रहने वाली है, क्योंकि भाई फैंटम ऑटोमेटिव की जो किट है वो मैं अपनी बाइक में करने वाला हूँ इंस्टॉल। उसके बाद देखेंगे भैया आफ्टर इंस्टॉलेशन हमारी बाइक जो है कैसे लुक दे रही है। अरे वाह वाह, ओए यार ऐसा लग रहा है टायर में हवा कम है। हवा ठीक है, हवा सही है वैसे तो, हाँ हवा तो सही है उस्ताद। बहुत दिनों बाद चला रहा हूँ ना, थोड़ी अजीब लग रही है, क्योंकि मैं स्कूटी चलाता हूँ या फिर आजकल कार चला रहा हूँ काफ़ी दिनों से ना, इस वजह से। लेकिन बहुत दिनों के बाद चलता है, लग रहा किसी और की बाइक चला रहा हूँ, लग नहीं रहा मैं अपनी बाइक चला रहा हूँ, पता नहीं क्यों। एक तो भाई जुकाम, ऊपर से इतनी गर्मी है रे बाबा, इतनी गर्मी है।
मजेदार। मजा आ गया भाई, मजा आ गया। इसकी रैप भी चेंज करानी है यार, रैप चेंज करानी है, एग्जॉस्ट लगवाना है, पता नहीं क्या क्या करवाना है मुझे बाइक के अंदर। हॉर्न का ना, जो हॉर्न लगे हुए इसके अंदर मिंडा वाले, इस हॉर्न के जो थिम्बल होते हैं बेसिकली एक लूज हो गए, इसकी वजह से आवाज़ थोड़ी सी ना क्रिस्प नहीं आ रही है, वो हिल रहा है थिम्बल। तो उसको मैं टाइट कर दूंगा गौरव की शॉप पे जाके। चलो वो तो बात की बात है, फिलहाल तो मुझे कल भी जाना है गौरव की शॉप पे, क्योंकि भाई जो किट आई है वो सारी वहीं पे इंस्टॉल करूँगा, बिकॉज अपने पास इतने टूल वूल नहीं है भैया कि ये वाली चाबी लेके आओ, ये वाला पाना लेके आओ, ये स्क्रू ड्राइवर लेके आओ, तो वो सब अपने पास नहीं है। तो दुकान पर जाऊँगा गौरव की। फ़िलहाल जो है आगे भी एक्सट्रीम खड़ी है बाबा रे, ये खड़ी एक्सट्रीम, ये खड़ी नहीं मतलब चल रही है, ब्लू कलर में पिंटू वाली है। बट ये OBD2 भी है या नहीं अभी देख के बताता हूँ आपको। नई वाली बाइक के अंदर तो भाई साहब ये लगा लो, क्लच कवर, मैग्नेट कवर सब कलर चेंज कर दिया है। हाँ ये वो वाली है, OBD2 नहीं है दोस्तों, ये अपना वाला मॉडल है। और किसी को परचेज करनी हो ना एक्सट्रीम तो आप कर लो भाई, OBD2 भी लेना, क्योंकि उसके अंदर ना आपको क्लच कवर जो है वो ब्लैक मिल रहे हैं, और दूसरा OBD2 है भाई तो माइलेज अच्छी मिलने वाली है, एंड तीसरा जो कमियाँ थी बाइक के तो सब खत्म। बट अल्लाह का ये शुक्र है भाई कि अपने को जो गाड़ियाँ मिली है ना A1 मिली है, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया। ये चेक करो भाई, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया भैया, स्प्लेंडर वाले भैया बहुत बढ़िया। अब इसके मैं ना सोच रहा हूँ आज ये मिरर निकाल दूंगा, अभी तो लॉन्ग राइड पे जाने रहे तो इसलिए मिरर निकाल दूंगा, इसका टायर हैगर निकाल दूंगा वापसी, क्योंकि टायर हैगर ना कीचड़ वाली जगह पे जाओ या बारिश हो रही हो तब सही है। अभी पिछले कुछ दिनों बारिश हो रही थी तब मैंने लगा दिया था, अब जब से लगाया है बारिश होना बंद हो गई, चलानी बंद कर दी, तो इस चक्कर में टायर हैगर दोबारा निकाल दूंगा, टायर हैगर मिरर दोनों निकाल दूंगा। लॉन्ग राइड के लिए भाई लोग तरस रहे हैं, मुझे पता है, मैं भी तरस रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ यार, कुछ ना कुछ सियापा होता रहता है, चक्कर में जा नहीं पा रहा हूँ मैं कसम से, वरना मेरे अंदर इतना कीड़ा है ना भाई लॉन्ग राइड करने का, बाइक चलाने का, बता ही सकता। आज मैं इसको थोड़ा ब्रूटली चला रहा हूँ, क्योंकि मेरे को अभी ना इसको अच्छे से हीट करना है, और हीट करने के बाद देखना है इसकी इंजन की आवाज़ जो पहले चट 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 लगती थी मुझे, वो अब सही हुई या नहीं, इसलिए मैं थोड़ा ही चला रहा हूँ। और आज बहुत दिनों बाद चला रहा हूँ तो थोड़ा सा बस की बैटरी भी चार्ज हो जाएगी। 15,540 किलोमीटर बाइक चल चुकी है मेरी अभी तक। इसका मैं ओनरशिप रिव्यू बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ आप लोगों के लिए, एंड इस वाले चैनल पे रिव्यू भी आएंगे भाई, नई बाइकों के आया करेंगे, पुरानी को के नहीं, जो बिल्कुल फ्रेश अराइवल्स जाएंगी ना बाइकें उनका रिव्यू भी डालूंगा, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है कि मेरे पास कुछ कंटेंट नहीं होता तो मैं रिव्यू डाल सकता हूँ, एटलीस्ट ये तो होगा चैनल रन करने के लिए कुछ मटेरियल तो होगा मेरे पास, तो इसीलिए भाई मैं इस पर भी थोड़े बहुत रिव्यू डालूंगा, लेकिन बिल्कुल ब्रांड न्यू बाइकों के जो फ्रेश अराइवल्स होती है ना, या जिनके अपडेट्स नए आए होते हैं वो, ठीक है। देखो ये खड़ी एक और बाइक एक्सट्रीम तो भाई इतनी ज़्यादा कॉमन हो गई रोड पे, इतनी ज़्यादा कि क्या बताऊँ। जब मैंने ली थी ना तो जब उतनी मतलब कॉमन नहीं थी, ठीक है, तो मुझसे लोग पूछते थे भैया कौन सी बाइक है, कितने की आई। आज के टाइम में देख रहा हूँ भाई हर दूसरा बंदा एक्सट्रीम लेके जा रहा है। रेडर की तो इनने ऐसी घचिया पलीट करी है ना भाई, मैं सही बता रहा हूँ, रेडर की इनने ऐसी धज्जियाँ उड़ाई है ना, बस क्या ही बताऊँ। अब रेडर में भी किक आ गई भाई, रेडर में भी किक आ गई है। देखो आगे देखो एक वो जा रहा है, क्या बोलते हैं, प्लेटिना वाला भाई, उसने अलग ही कैफे रेसर वाला हैंडल बार कर रखा है, अलग ही मज़े ले रहा है भाई वो प्लेटिना को सोच रहा है GT कॉन्टिनेंटल चला रहा हूँ सही बता रहा हूँ मैं आपको, अभी दिखाता हूँ आपको। देखो अरे अंकल जी चल लो यार, भैरव मंदिर के पास आ गए अंकल जी। ये देखो अंकल, रुक के देख लो आराम से, रुक के देख लो, रुक के, मैं कह रहा हूँ रुक के आराम से देख लो चल देखो ये रहा बंदा, वो GT कॉन्टिनेंटल देख रहे हो, चलाने का तरीका बंदे का। ये एल्बो देखो, एल्बो आई शाबाश, ओ बेचे बंदे ने हैंड गार्ड तो खैर कंपनी वाले हैं, लेकिन पीछे जो है ना पूरे टायर जो है मतलब व्हील कवर लगा रखे फुल वाले, एयर ही पास ना हो। इतनी हल्की गाड़ी, कोई बस निकल गई ना बगल से 100 की स्पीड पे तो इधर धक्का से उड़ जाएगी हवा से ही। देख रहे बंदे का तरीका, फुल GT कॉन्टिनेंटल
प्लेटिना कॉन्टिनेंटल हो गई तो अबे हाँ ये सही है, प्लेटिना कॉन्टिनेंटल BMW वाली स्ट्रिप। भाई साहब भाई गाड़ी कोई भी हो, स्वैग में कमी नहीं आनी चाहिए, देख रहे हो। चलो फ्लाई बाय देते हैं भाई को बढ़िया वाला, फिर निकलते हैं आगे। एक तो मेरे को जुकाम ने तंग कर दिया, माँ कसम। तेरी अब नहीं आएगा आगे मैं देख रहा हूँ मिरर में नहीं आया आगे। क्या आवाज आ रही है भाई का साहब। मजेदार। पता नहीं क्यों यार मेरे को ना ऐसा लग रहा था हवा कम है, मैं चेक करा लूंगा। चलो तो दोस्तों मैंने बाइक को फुल ऑन खींच दिया है। अब सुनाता हूँ इसकी आवाज़ आपको, मतलब मैं सुनूंगा, आपको तो सही से जस्टिस नहीं हो पाएगी क्योंकि भाई माइक्रोफोन सही से कवर नहीं कर पाते, बट मैं तो भाई सुन सकता हूँ है ना। तो मैं आपको बताऊँगा कि आवाज़ कैसी आ रही कैसे नहीं। फिलहाल आप भी सुनो, मैं भी सुनता हूँ, ठीक है। 1 2 3। हाँ भाई आवाज़ में फ़र्क है रे बाबा, आवाज़ में फ़र्क है। मतलब जो आवाज़ पहले आया करती थी ना वो अब नहीं है। तो इंजन जो है साइलेंट हो चुका है, मतलब इतना मैंने चला लिया, तपिश पूरी आ रही है, इंजन हीट हो गया। इवन एग्जॉस्ट जो बैंड पाइप है ना, जो हेड यहाँ से हेड से बाहर आ रहा है उसके ऊपर दिख रहा हूँ ना, तो ऐसे हिल रही है, लपटे आती है ना, वो गरम जो लपटे होती हैं, समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। जो गरम लपटे होती हैं वो जो है आ रही हैं, और आवाज़ जो है बढ़िया। तो आवाज़ बिल्कुल नहीं है भाई, एकदम बढ़िया, पहले से साइलेंट हो चुकी है हमारी बाइक। तो आज की वीडियो में बस इतना ही भाई। मेरे को ये चेक करना था कि आवाज़ ठीक हुई या नहीं हुई, क्योंकि जब मैं इसे सर्विस से लेके आया था ना तब मैंने यही बोला था कि बाद में इसे खींचा मारूंगा तब चेक करूंगा। तो आज मैंने वही करा है। फिलहाल चेक करते हैं कि व्हीली पॉप हो रही है नहीं हो रही। पहले तो होती थी, अब हो रही नहीं हो रही। बहुत दिनों बाद करूँगा प्रैक्टिस। हाँ सही है, तो पिकअप तो है भाई, बढ़िया। फिलहाल ये वाली वीडियो बैंड करता हूँ। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, और कल के लिए तैयार हो जाओ दोस्तों। कल मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसकी प्रॉपर किट जो डेडिकेटेड रहने वाली है। आप मुझसे पूछते हो कि भैया ये कहाँ से मिलेगा, वो कहाँ से मिले, तो कल की वीडियो में ना मैं आपको देने वाला हूँ एक ही वन स्टॉप सोल्यूशन, जहाँ पे जाकर आपने पूरी की पूरी किट मंगानी हो, पूरी किट, या फिर जो पार्ट मंगाना हो वो पार्ट वाइज भी आप मंगा सकते हो।